पापा ये लो, भैया रो रहा है और आप आराम से सो रहे हो। चलो बेटा मैं तुम्हें सुलाती हूँ, ये लो खाना खा लो। नहीं मुझे नहीं खाना। अरे थोड़ा सा खा लो ना। नहीं मैं नहीं खाऊंगा। अरे पापा चुपचाप थोड़ा सा खा लो। अच्छा ये लो फिर। बाप रे मम्मा ने तो पापा को मारा, अब चुपचाप खाना खा लो, नहीं तो मैं और मारूंगी। चलो यार मैं भी थोड़ा खाना खा लेता हूँ, नहीं तो मम्मा मुझे भी मारेगी। मम्मा मुझे भी खाना खिला दो, मैं चुपचाप खा लेता हूँ।